मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि अल्लाह के 99 नेम्स में से अल्लाह का ऐसा कौन सा नाम है जो आपके दिल के सबसे ज्यादा करीब है? अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। के बड़ा ही रहमान है हमारा रब कि जिसने हमें कुरान का इल्म दिया, इंसान को पैदा किया और उसे बोलने वाला बनाया। तो ये सबसे बड़ी जो अल्लाह की जो मैं सिर्फ समझता हूं ना कि तुम जमीन वालों पे रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। और उसी टाइटल के साथ रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जिस इंसान के दिल में नरमी है ना, जिसको नरमी दे दी गई ना, उसको तमाम जहान की खैर दे दी गई। और जिससे नरमी छीन ली गई, जिस